क्या तुम जानते हो, जब हम छींकते हैं तो हमारी स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा होती है। यानी अगर छींकने की रेस होती तो तू यूसेन बोल्ट से आगे निकल जाता। और बात यहीं खत्म नहीं, छींकते वक्त हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं, वरना आईबॉल्स बाहर निकल सकती हैं। साइंस हो या मजाक, दोनों का मिक्स यहीं मिलेगा, क्योंकि सीखना बोरिंग नहीं होना चाहिए। अगर ऐसे और झकास फैक्ट्स चाहिए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करो। फैक्ट्स 103।